बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। कल मंगल के रोज खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान, बलई और वस्ती पंजाब और शुमाल मशरकी बलोचिस्तान में चंद मकामात पर तेज हवाओं, आंधी और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। इस दौरान बाज़ मकामात पर मूसलाधार बारिश की भी तवक्का है। तफसीलात के मुताबिक पंजाब में आज पीर रात पंजाब के बेशतर इजला में मौसम खुश्क और जुज़वी अब्र आलूद रहेगा। ताहम मर्री, गलियात, खित्ता पोठुआ, रावलपिंडी, अटक, तिकवाल, बक्कर, लैया और गिरदोनवा में तेज हवाओं, आंधी और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। कल मंगल के रोज मर्री, गलियात समेत खित्ता पोठुहार, गोजरावाला, गुजरात, सियालकोट, नारोवाल, लाहौर, टोबा टेक सिंह, मंडी बहाउद्दीन, फैसलाबाद, सरगोधा, जोहराबाद, मियांवाली, बक्कर, लैया, मुल्तान, डीजी खान, कोट चुट्टा, जामपुर और गिरदोनवा में तेज हवाओं, आंधी और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। सिंध नाजरीन, सिंध की बात की जाए तो आज पीर रात और कल मंगल के रोज सिंध के बेशतर इजला में मौसम गर्म और खुश्क रहने का इम्कान है। ताहम सक्कर, लाड़काना, दादू और गिरदोनवा में गर्द आलूद हवाएं चलने का इम्कान है। बलोचिस्तान आज पीर रात क्वेटा, योब, जियारत, चमन, पेशीन, कलात, फुजदार, बारखान, नसीराबाद, पंजगोर और अवारान में तेज हवाओं, आंधी और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। कल मंगल के रोज भी क्वेटा, योब, जियारत, कलात, खुददार, बारखान में तेज हवाओं, आंधी और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। जबकि बलोचिस्तान के दीगर इलाकों में मौसम खुश्क रहने का इम्कान है। इस्लामाबाद की बात की जाए तो आज पीर रात और कल मंगल के रोज इस्लामाबाद में तेज हवाओं, आंधी और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। कश्मीर और गिलगित की बात की जाए तो आज पीर रात कश्मीर और गिलगित में मतला जुज़वी अब्र आलूद रहने के अलावा तेज हवाओं और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। कल मंगल के रोज कश्मीर और गिलगित में मतला जुज़वी अब्र आलूद रहने के अलावा तेज हवाओं और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। इस दौरान कश्मीर में बाज़ मकामात पर ज्वालाबारी, मूसलाधार बारिश की भी तवक्का है। और आखिर में खैबर पख्तूनख्वा की बात की जाए तो आज पीर रात और कल मंगल के रोज चित्राल, दीर, सवात, मानसेरा, एबटाबाद, चारसुदा, मर्दान, पिशावर, कोहाट, कर्रम, वजीरिस्तान, डीआई खान, बन्नू, शांगला, बोनीर और खैबर में मतला जुज़वी अब्र आलूद रहने के अलावा तेज हवाओं, आंधी और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। इस दौरान बाज़ मकामात पर ज्वालाबारी, मूसलाधार बारिश की भी तवक्का है। इसके साथ ही नाजरीन इजाजत चाहते हैं। अल्लाह हाफिज।